बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको सलामत रखे। तो अज एक साथ छोटी जी वीडियो बनावांगे अपने मोटरसाइकिल के हवाले नाल। तो असीं तुहानूं दस्सांगे कि मोटरसाइकिल नूं किस तरह सर्विस और पॉलिश किया जाता है। एक 10 रुपए के पैकेट के नाल कितनी चमकदी है मोटरसाइकिल, तो तुहानूं दिखाने आ। उस तो पहले जो साडे चैनल ते नवे हैं, साडे चैनल सबसक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना और बैल के निशान जरूर प्रेस कर लेना। अल्लाह सोहने के हवाले। तो आओ हुण असीं वीडियो शुरू करते हैं। देख रहे हो जंग जिहा लग रहा है, चेक करो। बाहर खलो खलो के यह भी जंग लग गई है, चेक करो। हुण असीं इहनूं सर्विस करांगे। वीडियो के नाल जुड़े रहना। तुहानूं दिखाने आ किस तरह असीं सर्विस करांगे, फिर इहदे ते पॉलिश मारांगे। चेक करो। टापे छापे खोल टापे खोल के इन्हूं अच्छी तरह सर्विस करसाएंगे। तो आन भी यार दोस्तों दिखावांगे किस तरह सर्विस है। वेदे पे काफ़ी जंग लगो है, ए चेक करो। ए सिर्फ कोरा पै पै के राती बाहर खड़ी रही है। काफ़ी दिन हो गए सन, तो मैं जड़े कि ना तवज्जो नहीं इतनी चीज़ देखते हैं। ए भी टोटली एक ही है, देखो। अच्छा हम असीं सर्विस करांगे। हम असीं अच्छी तरह पानी पहले मार लसाएंगे इस तरह, फिर इन तरह की टाकी मारांगे, फिर ये पॉलिश करांगे इस तरह। चेक करो ना, रंग कितने चढ़ गए होंगे। जाओ मेरे प्यारे दोस्तों, इस तरह अच्छी तरह सरफ ला दें इनू। इस तरह पैरों से भी, पैरों तो आप बुरश रगड़ेंगे। अगर अच्छी तरह साफ होगा ठंडे कितने लाइट है अच्छी तरह चमक वैसन। पानी मार देना अच्छी तरह करो। काफ़ी दिन तो खराब हो आई, रंग लगता पिया। यदि मोटरसाइकिल सर्विस करनी है, छापे खोल के अंदरों बाहरों तुम अच्छी तरह साफ कर लें। कई मेरे भरा इंज कर दें तो बार बार वही धो छड़ दें, लेकिन अंदर बड़ी मिट्टी होती जी। चेक करो साफ हो गई, देखो। खुशक करांगे, खुशक करके फिर पॉलिश मार कुत्ते भी मारे अच्छी तरह पॉलिश मार के देखो। हम असीं पॉलिश मारांगे। लिक्विड जो होंदा है ये इस तरह इन्हें बड़ा चमकदा है। चेक करो जरा, चेक करो इधर चमक सी ना। तुम मीटर ते जिथे मर्जी मार सकते हो। ये गड्डियां वाली पॉलिश नहीं हैगी। गड्डियां वाली पॉलिश इस जगह ते मारिए वो वाइट वाइट जो हो जाता है, इहदे नाल नहीं होएगा, बिल्कुल नहीं होएगा। जिथे मर्जी मारो, ये बनी मोटरसाइकिल वास्ते हैगी। दोस्तों मोटरसाइकिल साड़ी सर्विस हो गई है, पॉलिश भी वग गई है। देखो कितनी चमक रही है, चेक करो। चेक करो, चेक करो। जंग सारा एक उतर गया क्योंकि काफ़ी दिन तो खली हुई आई। ये 18 मॉडल हैगी। चेक करो। राती बाहर ही खलोंदी है, कोरा शोरा पौंदा रहिंदा है। इत्थे पहले जंग ऐसी लगो या वो भी पटी गई है। इत्थे भी ऐसी काफ़ी। हुण वेखो कितनी चमक रही है, देखो।